हेलो दोस्तों, तो हमारे पास हीरो का स्प्लेंडर आया हुआ है, देख सकते हैं आप। तो इसमें प्रॉब्लम अभी आ रहा है इंजन का टाइमिंग चेंज होती है। तो गाड़ी को हम करते हैं स्टार्ट। देख सकते हैं। और अभी गाड़ी में इंजन का टाइमिंग जरा कितना नोजिंग है। तो चलिए फटाफट खोलते हैं। देख सकते हैं आप। चलिए फटाफट खोलते हैं और चेंज करते हैं। अभी हमने मैग्नेट कवर खोल लिया है और ये चेन भी लूज है, तो इसको भी थोड़ा टाइट करेंगे। अब प्लस मैग्नेट खोलते हैं और चेन खोलते हैं फटाफट। चलिए ये वाला जो लॉक है इसको निकाल लेना है अच्छे तरीके से। चलिए हम लोग निकाल लेते हैं फटाफट कवर लगा के, फिर इसको मैग्नेट खोल लेते हैं। खोल ले, क्योंकि जो पीछे मैग्नेट का पीछे जो है वो लॉक निकाल ले इसको। ये लॉक निकालने के बाद से ये प्रॉपर है, ये प्रॉपर मैग्नेट के साथ जो पीछे का जो वन वे है वो पूरा प्रॉपर कंप्लीट आ जाएगा। तो ऐसे निकाल ले आप लोग। ये हम निकाल लिया। अब तो ये फटाफट हम चेन खोलते हैं दोस्तों। ये वाला हम लोग 17 नंबर के ये खोल के ये वाला पूरा निकाल लेंगे अच्छे तरीके से। ये निकाल लेते हैं बाहर। निकाल लिया हमने बाहर। ये देख सकते हैं आप, तो इसका दांता है पूरा ही ख़राब हो चुका है, पूरा गोल ही चुका है। इसका वजह से पूरा चेन आवाज़ कर रहा है और लूज पड़ रहा है। चलिए इसको हम फिर ये भी चेंज करेंगे, पूरा किट नहीं डालेंगे। चलिए पूरा खोल लेते हैं किट फटाफट दोस्तों। तो सारा हमने खोल लिया है। ये सारा इसका चक्री बोलते हैं इसको, बोले तो इसका ये देखिए टाइमिंग चेन भी निकाल लिया। और ये देखिए जो ये दांता भी है हल्का हल्का, ये भी घस चुका है। तो ये यहाँ दाग देख सकते हैं। तो चलिए लाते हैं फटाफट और इसको फिटिंग करते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।